हाँ, तो मैंने पिछले वीडियो में आपको प्रोटेक का MX100 के बारे में कुछ बताया और मैं अब चाह रहा हूँ कि आपको थोड़ा-सा साउंड चेक करवा दूँ, कैसा परफॉर्मेंस है हमारे ये प्रोटेक के MX 1000 M में। तो मैं अब अपने इस श्री एम्पलीफायर को ऑन करता हूँ। देखिए ये ऑन हो गया। मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि जब तक ये व्हाइट बॉल नहीं जले तो तब तक साउंड ना ही दे तो अच्छा है। तो चलिए मैं आपको एक सॉन्ग सुनाता हूँ। तो चलिए मैंने अपने एम्पलीफायर को ऑन कर लिया है और आपको एक हिंदी सॉन्ग सुनाता हूँ। चलिए ऑन करते हैं। DJ Vikas, DJ Vikas, DJ Vikas, DJ Vikas. कैसा लगा ये वीडियो और सब्सक्राइब करना ना भूले। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद।